फैक्ट नंबर 1, कोयल कभी जमीन पर नहीं उतरती, ये हमेशा पेड़ पर ही रहती है। फैक्ट नंबर 2, हर साल 20 मार्च को दुनिया के अलग अलग हिस्सों में वर्ल्ड स्पैरो डे मनाया जाता है। इसकी शुरुआत 2010 में गौरैया की घटती आबादी को चिंताजनक मानकर की गई थी। फैक्ट नंबर 3, हंस 60 मील प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ सकते हैं, हालांकि इनकी सामान्य रफ्तार 19 से 31 मील प्रति घंटा है। फैक्ट नंबर 4, सारस पक्षी एक बार में लगभग 500 किलोमीटर तक उड़ सकते हैं। फैक्ट नंबर 5, हैमिंग बर्ड 98 किलोमीटर की रफ्तार से उड़ सकते हैं। फैक्ट नंबर 6, उल्लुओं के दांत नहीं होते, इसलिए अपना शिकार जिंदा निकल जाते हैं। फैक्ट नंबर 7, कबूतर 84 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत गति से उड़ सकते हैं। फैक्ट नंबर 8, मोरों के दौड़ने की औसत गति 10 मील प्रति घंटा है। फैक्ट नंबर 9, किंगफिशर पक्षी लगभग 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ सकते हैं। फैक्ट नंबर 10, कीवी पक्षी न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी है।